ਚਲ ਕਰੋ ਜੀ। ਰੋਇਲ ਪਟਿਆਲਾ ਕਲਚਰਲ ਐਂਡ ਵੈਲਫੇਅਰ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਅੱਜ ਇਸ ਕਮੈਂਟਰੀ ਸੈਸ਼ਨ 'ਚ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤਿਆਂ 'ਚ ਦੋ ਦਿਨ ਹਫ਼ਤੇ 'ਚ ਕਮੈਂਟਰੀ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦਫ਼ਾ ਅਸੀਂ ਬੁੱਧਵਾਰ ਜਾਂ ਵੀਰਵਾਰ ਜਿਹੜੀ ਕਮੈਂਟਰੀ ਕਰਦੇ ਸੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ। ਤੋ ਅੱਜ ਸੰਡੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪੰਜ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਸੋਮਵਾਰ ਬੁੱਧਵਾਰ ਵੀਰਵਾਰ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਅਤੇ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਪੰਜ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਮੈਂਟਰੀ ਪੂਰਾ ਵੀਕ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਐਕਸੈਪਟ ਟਿਊਜ਼ਡੇ। ਹਾਂ ਐਕਸੈਪਟ ਟਿਊਜ਼ਡੇ ਸਾਰੇ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਕਮੈਂਟਰੀ ਹੋਏਗੀ। ਤੋ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰੋਹਿਤ ਭਾਟੀਆ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਵਿਮਲ ਜੀ ਔਰ ਮੈਂ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਐਫਰਟ ਨੂੰ। ਦੇਖੋ ਗਰਮੀ ਦੇ ਕਿੰਨੀ ਗਰਮੀ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਤੋਂ, ਐਕਸਟ੍ਰੀਮ ਹੌਟ ਵੈਦਰ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹ ਨਾਭੇ ਤੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 10 ਹੀ ਵੱਜਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ 3:15 ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਤੋ 4 ਘੰਟੇ ਦਾ ਐਟਲੀਸਟ 4-5 ਘੰਟੇ ਲੱਗਣਗੇ ਸਾਨੂੰ। ਤੋ ਮੈਂ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਦਾ ਵਿਮਲ ਜੀ ਦੇ ਰੋਹਿਤ ਭਾਟੀਆ ਦੇ ਐਫਰਟ ਨੂੰ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਸ਼ਨ ਦੀ ਫਸਟ ਸੌਂਗ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਿਆ ਜਾਵੇ। ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਦਾ ਫਸਟ ਸੌਂਗ ਹੈ। ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਸੰਗਰੂਰ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰਾ ਬੱਚਾ ਔਰ ਵਿਮਲ ਜੀ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਵੀ ਗਾਣਾ ਆਪਣੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਮਿਸ ਨਹੀਂ ਕਰਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਵੀ ਟਰਨ ਔਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਤਪਰ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਪੁੱਛਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਰ ਕਦੋਂ ਕਰੋਗੇ ਸ਼ੁਰੂ, ਕਦੋਂ ਕਰੋਗੇ ਸ਼ੁਰੂ ਲਾਈਵ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਿੰਗਿੰਗ। ਤੋ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਜਹਾਜ਼ ਮੂਵੀ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਸੀਗਾ, ਬਹੁਤ ਫੇਮਸ ਰਿਹਾ। ਮੁਹੰਮਦ ਰਫੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਹੁਤ ਬਿਹਤਰੀਨ ਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਔਰ ਐੱਸ ਮਹਿੰਦਰ ਜੀ ਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਸੀਗਾ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਜਹਾਜ਼ ਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਹੀ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਸੀਗਾ। ਇਹ ਬੱਚੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਗਾਇਆ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ। ਨੈਕਸਟ ਜੀ ਵੀ ਮੋਦਗਿੱਲ ਚਿੱਠੀ ਨਾ ਕੋਈ ਮੋਦਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਗਜ਼ਲ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਗਾਈ ਆ ਔਰ ਇਹ ਆਪਣੇ ਵਕਤ 'ਚ ਇੱਕ ਫਿਲਮ ਦੀ ਹੈ ਗਜ਼ਲ ਆ ਵਿਮਲ ਜੀ ਔਰ ਬਹੁਤ ਫੇਮਸ ਰਹੀ ਹੈ। ਆਨੰਦ ਬਖਸ਼ੀ ਦਾ ਨਾ ਔਰ ਆਨੰਦ ਬਖਸ਼ੀ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਆਨੰਦ ਬਖਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਮੋਦਗਿੱਲ ਜੀ ਨੇ ਤੋ ਲਿਖਾ ਹੂਆ ਹੈ। ਹਾਂ ਸੱਚ ਉਹਦੇ ਰਾਈਟਰ ਹੈ। ਹਾਂ ਰਾਈਟਰ ਉਹ ਕਿਉਂਕਿ ਆਨੰਦ ਬਖਸ਼ੀ ਲਿਰਿਸਟ ਸੀ। ਤੋ ਇਹ ਗਾਇਆ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮੋਦਗਿੱਲ ਜੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਔਰ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਚ ਦੇਖੋ ਇੰਨਾ ਦਰਦ ਸੀ, ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਦਰਦ ਬੰਦਾ ਦੇਖੋ ਇਨਸਾਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਇੱਕ, ਕਿੰਨੇ ਦਰਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਚ ਸਮੋਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਖੋਲ੍ਹਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਟ੍ਰੈਜਡੀ ਹੋਈ ਐਵਰੀ ਵਨ ਨੋਜ਼ ਇਟ। ਤੋ ਉਹੀ ਉਸੇ ਲੈ ਵਿੱਚ ਮੋਦਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਗਾਣਾ ਗਾਇਆ, ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸੌਂਗ ਪਾਇਆ। ਤੋ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਆਇਆ ਸੀ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੇ ਮਾਇੰਡ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਤੋ ਐਂਟਰੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਨਾ ਆਪਣੇ। ਓਕੇ, ਤੋ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਗਾਣੇ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਐਡ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਨੈਕਸਟ ਜੀ ਮਨੀ ਤਸੁਰ ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ੋਂ ਕੀ ਹੈ ਦਿਲ ਕੀ ਕਹਾਣੀ। ਗ੍ਰੇਟ ਗੈਂਬਲਰ ਮੂਵੀ ਦਾ ਗਾਣਾ ਜੀ ਔਰ ਆਸ਼ਾ ਭੋਂਸਲੇ ਦਾ ਇੱਕ ਬਿਹਤਰੀਨ ਸੌਂਗ ਸੀਗਾ ਇਹ, ਆਰ ਡੀ ਵਰਮਨ ਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ, ਮਜਰੂ ਸੁਲਤਾਨਪੁਰੀ ਦੇ ਵਰਡ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰਾ ਸੌਂਗ ਸੀ, ਪਿਆਰੀ ਧੁੰਨ ਸੀ ਇਸ ਟਿਊਨ ਇਸ ਗਾਣੇ ਦੀ ਔਰ ਮਨੀਤਾ ਸੂਦ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵਿਮਲ ਜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤਰੰਨੁਮ 'ਚ ਗਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ੋਂ ਕੀ ਹੈ ਬਸ ਇਹ ਕਹਾਣੀ। ਨੈਕਸਟ ਜੀ ਨੈਕਸਟ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹ
हरे रामा हरे कृष्णा का यह भी गाना विमल जी अपने वक्त का बहुत सुपर हिट भैन भरा दे प्यार का गाना रहा है। और इन्होंने बड़ा सूट किया भुपिंदर सिंह ने काफ़ी भुपिंदर सिंह मेरे ख्याल भी जिनी गाने गाते हैं जिनी मेहनत करते हैं मेरे ख्याल शायद उस दिन पहली बार फील किया नॉलेज भी बहुत है संगीत हाँ बहुत बहुत ज्यादा नॉलेज है नॉलेज भी है और जिनी मेहनत संगीत यह मतलब सारा दिन मेरे ख्याल लगे रहते हैं क्योंकि हरेक ग्रुप के इन्होंने नवे गाने होंगे ने बहुत पैशनेट ने म्यूजिक बारे वेले हो गए रिटायर हो गए हाँ वैसे भी पंजाब पुलिस तो रिटायर ने हूँ तो पहला तो ठीक है पुलिस पहला कुटन का कमर लगे रहने हो गए लोगों को हूँ गाने कुटन तो लगे हुए ड्यूटी इन्हें कुटन वाली है नहीं दूजी सी चलो बहुत बहुत वधिया भुपिंदर जी बहुत ही वधिया सिंगिंग है थोड़ी बहुत मजा आता सुन के नैक्सट रेनु वर्मा जी ये भजन है देखिए देखिए भजन गाया रेनू वर्मा जी ने वर्सटाइल सिंगर ने कोई भी गाना वधिया गा लेंदे ने आवाज़ बहुत अच्छी है इन्हों की इस टाइम इन्होंने भजन ट्राई किया बिल्कुल इदा विमल जी सारे असी सिंगरस नू अपने कहेंगे कि डिफरेंट सोंग ट्राई करन और ये जिहड़े साडे ने मैडम इन्हों की और इन्हों हसबेंड राजीव वर्मा जी की एक पैशन है कि डिफरेंट सोंग हमेशा गाते हैं सारी फैमिली आर्टिस्ट है ना बेटियां डांस कर रही तो इन्होंने ये जो हम सिलेक्ट किया सोंग सॉरी भजन बहुत वधिया बहुत अच्छे तरीके गाया तो रेनू वर्मा जी से भजन लैके आए नैक्सट चरणदास जी चरणदास कतरी अपना दिल है अपना दिल तो आवारा ना जाने किस पे आएगा बहुत पुराने जिहड़ी आ वक्त च गाना ये बहुत हिट रहा एस डी वर्मा का म्यूजिक और बहुत शानदार सोंग रहा बहुत नवी जनरेशन जिहड़ी उस वेले सी उहनां दा फेवरेट भी रहा विमल जी ये गाना तो चरणदास जी ने वधिया निभाया है गॉड ब्लेस यू नेक्स्ट जी गुरबीर सिंह ईयर गुरबीर सिंह मैंने पूछा चांद से इंजीनियर गुरबीर सिंह जी हसी चांद ने कहा चांदनी की कसम नहीं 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 मैंने पूछा आर डी वर्मा का म्यूजिक बहुत और मैं विमल जी गाना देखो जिन्ना ईजी लगता ना यह गाने बहुत डिफिकल्ट सोंग है ये असी एक अपने जो रफी नाइट जी इस गाने ऐड किया तो बहुत ही जो म्यूजिक उपजाने वाले उन्होंने भी बहुत जोर लग्या संगीत ये बहुत है क्योंकि आर डी वर्मा का म्यूजिक थोड़ा पता कितने ना कि टर्न वो फास्ट भी बहुत हाँ और बहुत ही जो म्यूजिक जबरदस्त म्यूजिक है और रफी साहब ने गाया गाना बहुत शानदार इंजीनियर गुरबीर सिंह जी रफी के गाने बहुत वधिया निभाते हैं बहुत शानदार गाए गाने अगे जी करमजीत सिंह जी इन्होंने लिखा जी गज़ल चंदनदास जी की गज़ल गाने की कोशिश की है जब मैं किसी गीत की रिकॉर्डिंग करता हाँ तो मेरी बेटी आर्यन मेरा साथ देती है तो मेरी हर वीडियो में मेरी बेटी रूही तैयार करती है वीडियो रूही तैयार करती है इन्होंने दोनों तो बिना मेरा गीत तैयार नहीं तेनों मिलकर चंदन दास मैं खुद इन्हों गज़ल सुनिया लेकिन इन्हों जितक मैनू मेरी नॉलेज हैगी आ कि इन्ह दिया एक दो ही कैसटा जी आई उस वेले उन्होंने गज़ल जी कैसट के दो तीन गज़ल तो बहुत अच्छी सी जी सूँ बहुत पसंद सगिया तो उस तो बाद शायद ये इन्नी इन्ह की गज़ल मैं नहीं सुन सकिया क्योंकि ये जदों जगजीत सिंह दी सुनते होंगे सी या पंकज उदास दियाँ गज़ल आदि सी उस टाइम के इन कैसटा नहीं शुरू हुई सगिया एक दो कैसटा शायद मैं इन्हों सुनिया हुई ज़्यादा नहीं तो चंदन दास जी की गज़ल गाई है करमजीत सिंह जी ने बहुत वधिया जिस तरह के हरेक गाने वधिया निभाते हैं
और ज़्यादा जो हाई पिच सोंग ने वो इन्हों के जोड़े ने ज़्यादा जचते ने तो बहुत निभाया इन्होंने इस गाने इस गज़ल में भी बहुत अच्छे। नेक्स्ट रंजना पटियाला विमल जी, जिस तरह आप देखते हैं संगीत सफर च रंजना ये भी साढ़े नाल बहुत पुराने जुड़े हुए ने और मैं डे बाई डे इन्हों की सिंगिंग इंप्रूवमेंट काफ़ी देख रहे बहुत इंप्रूवमेंट आ और मैं ये कल्ले रंजना बारे नहीं सारे साडे सिंगर दे जिहड़े ग्रुप के सिंगर ने सारे ने ही इस ग्रुप के सोंग पा के अपने जिहड़ा करोना पीरियड टाइम नूं यूटीलाइज करके जो ना अपना करोना शुरू होया बारे लोगों फिर रिकॉर्डिंग का पता लगन लग्या पहले रिकॉर्डिंग बारे नहीं पता होंदा सी बिल्कुल जो रिकॉर्डिंग सुनते फिर इन्हां दी इंप्रूवमेंट होंदी है फिर सुनते ना भी इन्हूं इदां इंप्रूव करना चाहिए बिल्कुल और इस पीरियड च सारे ही जिन्हें भी साढ़े ग्रुप मैंबर ने सारे ने बहुत इंप्रूवमेंट की और रंजना भी उन्होंने बिच है और मैं खास करके रंजना का एक होर जरूरी इन्हों थैंकफुल हाँ कि ग्रुप में भी लाइव रखते हैं कमेंट्स देते हैं हरेक न बड़ी अच्छी गल लगती है ये जिहड़ा एक एक तरह का ईस्टमैन कलर जिहड़ा आपां ग्रुप बनया रहे नहीं है चुप चुपीते जिवें कि पिछले असी उहदे च देखिया सीगा ग्रुप च रौनक जरूर होनी चाहीदी है तो बहुत अच्छे रंजना जी बहुत अच्छा गाया। नैक्सट नरिंदर अरोड़ा जी ट गाया नरेंद्र अरोड़ा जी ने अपने इन्हों की धर्म पत्नी मैडम रणदीप रणदीप कौर जी नाल और बड़ा वधिया गाया इन्होंने तलत महमूद का ये सोंग हैगा और शमशाद बेगम जी ने इन्हों दे नाल गाया और मैं एक मैनू बड़ी अच्छी लगता भी इन्हों की नरेंद्र जी की आवाज़ जी मुकेश नाल बहुत रिजेंबलेंस है इन्हों की लेकिन उस तो अलावा जिहड़ा इन्होंने ये गाना हुण सिलेक्ट किया तो ये भी इन्होंने बहुत ही अच्छा निभाया बहुत अच्छा गाया। नेक्स्ट जी अमित सैगल ये रात है प्यासी प्यासी रोज तो बड़ा बंद करी जरा नेक्स्ट जी अमित सैगल ये रात है प्यासी प्यासी रात है प्यासी प्यासी ये रात प्यासी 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 ना गुजर जा। मोहम्मद रफी साहब का गाया बहुत ही रोमांटिक सॉन्ग है ये बहुत शानदार म्यूजिक है बहुत अच्छी वर्डिंग है और विमल जी थोड़ा याद होगा मैं भी इस गाने बहुत ट्राई किया बहुत देर तो ट्राई कर रहे हैं लेकिन मेरी पकड़ च नहीं आ सकिया तो अमित सैगल जी ने बहुत वधिया गाया बहुत अच्छा निभाया तो बहुत अच्छा गाया अमित जी तुसी अपने सोंग इदां ही ग्रुप दे विच शेयर करते रहो बहुत सर अच्छा। मंडे क्लोज है नैक्सट आपां तो इहदे नाल ही साडे जिहड़े मंडे दे 11 सोंग सीगे इन्हां दे असीं जिहड़ी अपनी कमेंट्री कर चुके हां नैक्सट असीं वेडनसडे दा शुरू करांगे।